महाराष्ट्र राज्याचे उद्योग आणि मराठी भाषा मंत्री उदय सामंत यांनी शहीद वीर मुरली नाईक यांच्या दिला उपमुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांनी वीर मुरली नाईक यांचे वडील श्रीराम नाईक यांच्याशी व्हिडिओ कॉलद्वारे बोलून वीर मुरली नाईक यांना श्रद्धांजली व्हाय तर मंत्री उदय सामंत यांनी वीर जवान मुरली नाईक यांचा मुंबईत पुतळा उभारण्याचा देखील महत्वाचा निर्णय घेतलाय आज दुर्भागीची बात आहे की हमारे महाराष्ट्र के मुंबई में रहने वाले जिनका जन्म मुंबई में हुआ था वो अपने देश के सैनिक हुली नाइक इनका जो युद्धजन्य परिस्थिति भारत देश में पैदा हुई है उसमें निधन हुआ है उसको आदरांजलि देने के लिए और उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको मिलने के लिए महाराष्ट्र राज्य का मंत्री करके मैं यहाँ आया था शिवसेना जो हमारी पार्टी है उसके जो नेता है मुख्य नेता माननीय महाराष्ट्र राज्य के उप मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब ने भी मुझको यहाँ भेजा था मैंने अभी उनसे माता जी से और पिताजी से बात की है उन्होंने उनके बेटे ने जो देश के लिए आहुति दी है उसके बारे में हम सबको आपको भी अभिमान है वो जब बम्बई में आएंगे तो उन्होंने एक हमेशा यहाँ व्यक्त की है इच्छा व्यक्त की है कि मुरली जी का वहाँ पुतला बनाना चाहिए बम्बई में जहाँ उनका जन्म हुआ था और वो आज ही हमने यहाँ डिसीजन लिया है कि वो हम पुतलावा बनाएंगे उनका जो देश के प्रति भावना थी वो उन्होंने पिताजी ने भी यहाँ आप, को कह दिए इसलिए पुतला वो बन जाएगा और उनके सपोर्ट के लिए उनके फैमिली के सपोर्ट के लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट को जो को कुछ करना है वो तो पक्का करेंगे माननीय महाराष्ट्र राज्य के उप मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब ने भी अभी वीडियो कॉल के ऊपर उनके साथ बात की है उनकी माता के साथ भी बात की है हमारा पूरा महाराष्ट्र गवर्नमेंट उनके साथ है जब वो मुंबई में आएंगे तो उसी ही आदर से उनका सम्मान किया जाएगा और उनकी जो तमन्ना है उनकी जो इच्छा है कि वहाँ उनके बेटे का यानी आ, जी का तुथला बंजागम बल्पावधीतच लोकप्रिय झालेला भारताचा बुलंद आवाज आपला भारत चॅनल सबस्क्राईब शेअर लाईक आणि कमेंट्स करायला विसरू नका